मध्य भारत के घने जंगलों में एक वीर शेर रहता था। नाम था शेरू। वो जंगल का राजा था, परंतु हृदय से अत्यंत भावुक। बचपन से उसे लगता था कि सत्ता से ज्यादा जरूरी है कोई ऐसा साथी जो उसे समझे। एक दिन नदी किनारे शेरू टहल रहा था। तभी उसकी नजर एक बेहद सुंदर मोरनी पर पड़ी। उसका नाम था गुलाबी। वह हरे नीले पंखों के बीच से झांकती गुलाबी कलगी के कारण प्रसिद्ध थी। गुलाबी अपने नृत्य और मधुर आवाज के लिए पूरे जंगल में प्रसिद्ध थी। जब शेरू की नजर उस पर पड़ी, तो पहली बार उसे लगा जैसे उसका दिल तेजी से धड़कने लगा हो। वह उसकी सुंदरता में नहीं, उसकी मासूमियत और आत्मविश्वास में खो गया। शेरू ने गुलाबी से बात करने का साहस जुटाया। शुरू में गुलाबी थोड़ी डर गई। आखिर शेर जंगल का सबसे शक्तिशाली जानवर था। लेकिन शेरू के विनम्र और शांत स्वभाव ने उसे चौंका दिया। वो रोज मिलने लगे, नदी किनारे, पुराने पीपल के पेड़ के नीचे या फिर झरने के पास। शेरू गुलाबी की कहानियां सुनता और गुलाबी उसकी तन्हाइयों को महसूस करती। धीरे धीरे पूरे जंगल में ये खबर फैलने लगी कि शेरू एक मोरनी से प्रेम करता है। कुछ जानवरों ने मजाक उड़ाया, राजा को तो शेरनी से शादी करनी चाहिए। शेरनी समूहों ने नाराजगी जताई और बुजुर्ग जानवरों ने इसे प्राकृतिक नियमों के खिलाफ बताया। लेकिन शेरू को फर्क नहीं पड़ा। उसने कहा, प्रेम में नियम नहीं होते, सिर्फ भावना होती है। गुलाबी भी शेरू को चाहने लगी थी, परंतु वो असमंजस में थी। उसे डर था कि समाज उसे स्वीकार नहीं करेगा। उसकी सहेलियां उसे समझाती, सोचो, एक शेर के साथ जीवन कितना अलग होगा। गुलाबी अपने दिल और समाज के बीच झूलती रही। एक दिन उसने शेरू से दूरी बना ली, बिना कोई कारण बताए। शेरू टूट गया, पर उसने हार नहीं मानी। शेरू ने एक सभा बुलाई, पूरे जंगल के जानवरों को आमंत्रित किया। उसने सबके सामने अपने दिल की बात रखी। उसने कहा, मैं गुलाबी से प्रेम करता हूँ, न कि उसकी जाति से। अगर एक शेर राजा हो सकता है, तो क्यों नहीं एक मोरनी रानी बन सकती? शेरू की बातें सीधे दिल से निकली थी। धीरे धीरे जानवरों ने सोचना शुरू किया। बहुतों की आंखों में आंसू आ गए। जब गुलाबी को यह सब पता चला, तो वो खुद को रोक नहीं पाई। वह वापस आई और सबके सामने बोली, मैं भी शेरू से उतना ही प्रेम करती हूँ। अगर प्रेम सच्चा है, तो दुनिया बदल सकती है। पूरे जंगल में तालियों और मोरों की पुकार गूंज उठी। शेरू और गुलाबी के विवाह की तैयारियां पूरे जंगल में शुरू हुईं। हाथी ने मंडप बनाया, तोते ने गीत लिखे, बंदरों ने सजावट की। लोमड़ी ने शादी की योजना बनाई और खरगोशों ने मिठाइयां बनाईं। गुलाबी ने विशेष पंखों से बना एक हार पहना, जबकि शेरू ने अपने गले में बेलों का बना एक सुंदर माल पहन रखा था। विवाह का दिन आया। सूर्य की रोशनी सुनहरी थी, फूलों की खुशबू हवा में तैर रही थी। सभी जानवर एकत्रित थे। जंगल के सबसे वृद्ध कछुए ने विवाह संपन्न कराया। जब शेरू और गुलाबी ने एक दूसरे की ओर देखा, तो न केवल उनके चेहरे खिले, बल्कि पूरी प्रकृति झूम उठी। शेरू और गुलाबी ने साथ में एक नया नियम बनाया, जंगल का हर प्राणी बराबरी से जी सकेगा, चाहे वह किसी भी जाति, रंग या रूप का हो। दोनों ने मिलकर जंगल को एक ऐसा स्थान बना दिया जहां प्रेम, सहिष्णुता और समझदारी का बोलबाला था। शेरू और गुलाबी की प्रेम कहानी जंगल की सीमाओं से निकलकर दूर दूर तक फैल गई। बच्चों को बेड टाइम स्टोरीज में उनका जिक्र हुआ करता और बड़े उन्हें आदर्श मानते। कहते हैं, अगर प्रेम सच्चा हो, तो शेर और मोरनी भी जीवन भर साथ रह सकते हैं।